ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਨਾ ਉਹ ਕਦੇ ਇਸ ਦਰਖਤ ਥੱਲੇ ਬੈ ਕੇ ਚੁੰਮਿਆ ਨਾ ਕਦੇ ਉੱਥੇ ਬੈ ਕੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਦੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਚਾਹੀਦਾ साढ़े इस चीज़ में बड़ी बड़ी चीज़ बड़ा कुछ दिखना बने लेकिन आज का जो टूर है ना हमें बड़ा मज़ा आया बहुत काबिल सारे जो सारे मजलूम ने सारे माफिल धनिया पी के घरों आए अच्छा इसी जिम खाना जाना ना मैं देखिए कि जिम खाना या जो भी है ना क्लब का बने ना वो सिर्फ इस वास्ते बने जितने भी रिटायर्ड लोग हैं ना वो आ जाए अपना एंजॉय करने टाइम पास करने बस और तो उन्होंने कोई काम नहीं जितने भी जनरल फैशन जो भी होंगे ना वो सिर्फ एंजॉय करने आते हैं शरिंगल रोड के ऊपर मौजूद हैं जो दीर अपर की तरफ जा रहा है और आगे जाके ये वादी चित्राल और कैलाश के लिए लिंक बनता है। उनकी वजह तो नहीं थी आज की सफर का मजा जरा शफीक साहब किया ना लेकिन किसी ने किया मैं हर बड़ी मजा ही लेना भाई आदमी जिसमें पाक है ना पता नहीं चला बंदा जा रहा है सो रहे हर काम ना मेरा ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਪਠਾਨ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾਂ ਹੀ ਲਿਆ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਦੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ Very beautiful scene of natures.